अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं मूंग मसूर की दाल। तो ये दाल मैंने 15 मिनट पहले भिगो दी थी और ये 250 ग्राम्स है, तकरीबन 1 पाव। और ये इस तरह से लिया है मैंने कि इस तरह से मैंने ये नाप, ये कंडेंस मिल्क का, हर घर में नाप का जो बर्तन होता है, कप, प्याला या जिस चीज़ से भी आप नापते हैं, मैंने ये डब्बा बनाया हुआ है। कंडेंस मिल्क का खाली डब्बा है। इसमें ये तकरीबन पूरा 250 ग्राम्स का होता है ये। तो ये मैंने अपने घर में नाप के लिए बनाया हुआ है। ये मैंने आधा आधा लिया है, आधी मूंग की दाल और आधी मसूर की, ठीक है। और मैंने इसे धो के 15 मिनट के लिए भिगो दिया था और इसी पानी में मैंने अभी इसे पकने के लिए रख दिया है। और इसमें जो मसाले जाएंगे वो मैं आपको दिखा देती हूँ। 4 जवे ये बड़े वाले लहसुन के, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर और हल्दी 1/4 टीस्पून। और अब ये सारे मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ। अब जब इसमें अच्छी तरह से उबाल आ जाएगा तो इसके ऊपर इम्प्योरिटीज़ आएंगी, वो सब मैं निकाल दूंगी और उसके बाद में हल्की आंच करके इसे पकने के लिए रख दूंगी। 3-4 मिनट पकने के बाद अब इस तरह देखें, अब इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है और ये सारी इम्प्योरिटीज़ ऊपर आ गई हैं। ये मैं उतार दूंगी। लहसुन आ गया, वापस डाल दें, निकाल दें। ये अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है और अब मैं काफ़ी हल्की आंच इसकी करके और इस तरह से कवर कर दूंगी। और दाल के ढकने को कभी भी पूरा बंद नहीं करना चाहिए, इस तरह से रखें। ये देखें, ये इस तरह से रखा है मैंने, थोड़ा सा खुला हुआ है। और अब बिल्कुल स्लो हीट मैंने कर दिया, आंच बहुत हल्की है। और अब मैं इसे छोड़ दूंगी थोड़ी देर के लिए। 25 से 30 मिनट बाद ये दाल इस तरह से तैयार हो जाएगी और ये घोटने से गार्लिक के जो क्लोव्स हैं, लहसुन के जवे, ये खुद ही घुल गए। और ये देखिए, ये एक रह गया, ये साबुत है। ये इस तरह से करें, ये पूरा है साबुत। इस तरह से इसमें बहुत टेस्ट आता है। और अगर आप साबुत नहीं डालना चाहें तो 1 टीस्पून फुल आप गार्लिक का पेस्ट डाल दीजिए। और अगर जिंजर गार्लिक आप लोग पीस के साथ रखते हैं तो जिंजर गार्लिक भी डाल सकते हैं, लेकिन दाल में सिर्फ लहसुन डलता है। ये मैंने 3 बड़े वाले क्लोव डाले थे, छोटे हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और टेस्ट आपको ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ये मैं इधर साइड पे कर रही हूँ, इसे कवर कर देते हैं। और अब हम बघार तैयार कर रहे हैं। ये मैं घी से बघार रही हूँ और आप ऑयल से भी बघार सकते हैं, हस्बे पसंद। ये मैंने 1/3 कप लिया है। लहसुन डालिए, मिर्चें 4-5, हाफ टीस्पून जीरा। अभी ये लहसुन सफ़ेद है और ये अभी जब बिल्कुल हल्का गुलाबी ब्राउन कलर, लाइट ब्राउन हो जाएगा, फिर मैं इसमें बघार लगाऊँ। ये अब बघार तकरीबन तैयार हो चुका है। अब मैं दाल में बघार लगा रही हूँ। थोड़ा सा और ब्राउन कर लें, मिर्चें, जीरा, और ये देखें सब अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है। आराम से ध्यान से लगाइए, थोड़ा पीछे हट के इसके छींटे उड़ते हैं। ये मैं लगा रही हूँ बघार। बिस्मिल्लाह। ये देखिए, हमारी मूंग मसूर की दाल तैयार है। इसके साथ आप चावल बॉईल कीजिए, चपाती बनाइए और इसके साथ ये जो मैंने खट्टी मिर्चें सिखाई हैं आपको, ये बनाइए, इसके साथ बहुत ही मज़ा देंगी। तो मैं अब थोड़ी देर बाद हमारे यहाँ लंच होगा, दाल, चावल और ये खट्टी मिर्चें। तो आप भी बनाइए ज़रूर और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए, बताइए आपको कैसी लगी। और मेरे YouTube चैनल किचन विद हुमैरा को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मुझे दुआओं में शामिल रखिए।